अगर आप चाहते हैं कि आपकी बनाई हुई रोटी लंबे समय तक मुलायम रहे तो कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें। आटा गूंथते हुए उसके अंदर थोड़ा सा घी ऐड कर दें, या फिर आप उसके अंदर थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल भी ऐड कर सकते हैं। आटा गूंथते हुए आप उसके अंदर दूध भी ऐड कर सकते हैं। कभी भी आटे को ठंडे पानी से नहीं गूंथें। आटा गूंथने के आधे घंटे बाद चपाती बनाएं, और जब चपाती बनाएं तो उसे कपड़े से ढक कर रखें। इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी रोटी मुलायम रहेगी। थैंक